আনন্দপুর অগ্নিকাণ্ডের ঘটনায় মোমো কারখানার মালিককে কেন গ্রেফতার করা হল না প্রশ্ন অমিত শাহের तृणमूल कांग्रेस को उखाड़ कर फेंकना है या नहीं फेंकना है तो ऐसी आवाज नहीं चलती বঙ্গসফরে এসে আনন্দপুরের অগ্নিকাণ্ডের ঘটনায় তৃণমূল সরকারকে তুলোধনা করলেন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ শনিবার ব্যারাকপুরে দলীয় কর্মী সভায় যোগ দিয়ে কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ বলেন আনন্দপুরে যেই ঘটনা ঘটেছে সেটা মোটেও দুর্ঘটনা নয় এটা মমতা ব্যানার্জী সরকারের দুর্নীতির ফল श्रद्धांजलि देकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं ये जो अग्निकांड हुआ है ये एक कोई एक्सीडेंट नहीं है जो एक आनंदपुर वेयर हाउस में अग्निकांड हुआ है वो ममता बनर्जी सरकार के भ्रष्टाचार के चलते हुआ है এদিন তিনি বলেন আনন্দপুর অগ্নিকাণ্ডে পঁচিশ জনের মৃত্যু হয়েছে জন এখনও নিখোঁজ জলা জমিতে ওই গুদাম তৈরি করা হয়েছিল বাইরে থেকে গুদাম বন্ধ করা ছিল শ্রমিকরা তাই বাইরে বেরোতে পারেননি ভিতরে পুড়ে মারা গেছেন তার অভিযোগ এই অগ্নিকাণ্ডে মমতার লোকজন জড়িত আছেন কিন্তু মমতার সরকার এদের বেশিদিন আড়াল করতে পারবে না তার হুঙ্কার এপ্রিল মাসের পর বাংলায় বিজেপি সরকার ক্ষমতায় আসবে তারপর দোষীদের জেলে পাঠানো হবে তবে এখনও পর্যন্ত মোমো কারখানার মালিককে কেন গ্রেপ্তার করা হলো না এদিন তা নিয়েও প্রশ্ন তুললেন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ आनंदपुर में लगी आग ये कोई हादसा नहीं पच्चीस लोगों की जान गई है 27 लोग लापता है और ये कांड क्यों क्यों ये जो मोमो फैक्ट्री के मालिक है उसमें किसका पैसा लगा है ये मोमो फैक्ट्री के मालिक किसके की है किसके साथ विमान में मोमो फैक्ट्री के मालिक विदेश की टूर लगाए हैं और अब तक मोमो फैक्ट्री के मालिक का अरेस्ट क्यों नहीं हुआ भाइयों बहनों आज पच्चीस लोग मारे गए सैतालीस लोग लापता है मैं ममता जी को पूछना चाहता हूं अगर ये घुसपैठे होते तो आपका रिएक्शन कैसा ही होता क्या अरे बंगाल के नागरिक मारे गए हैं इसमें वॉट बैंक की पॉलिटिक्स क्या कर रही हो ममता जी आपको सर मानी चाहिए सर से बंगाल की मुख्यमंत्री को मांग कर रहा हूं कि इस हादसे की तटस्थ जांच न्यायिक जांच करानी चाहिए और सबसे पहले इसके लिए जिम्मेदार लोग जो है उनको जेल की सलाखों के पीछे डालना चाहिए मुझे सुभेंदु जी बता रहे थे समीप भाई बता रहे थे परिवार को वो मिलने गए हमारे कार्यकर्ताओं ने विरोध किया उन पर पुलिस ने बर्बरता की मगर एक ममता जी आपकी पार्टी का और आपकी सरकार का भ्रष्टाचार अब जीप नहीं आनंदपुर भैरव का अग्निकांड ममता जी चीप कहता है कि कांड में आपके लोग शामिल बत्तीस घंटे बाद कोई मंत्री वहां पहुंचता है पर्यावरण का एनओसी नहीं है वेस्टलैंड पर गोडाउन बना है गोडाउन बाहर से बंद था या खुला था কাটমানি আর ভাইপোর দাদাগিরি চলছে বাংলাকে অনুপ্রবেশকারী দিয়ে ইন্ডাস্ট্রিতে পরিণত করা হয়েছে কিন্তু দু হাজার ছাব্বিশ হচ্ছে তৃণমূলকে টাটা বাই করার সাল पर्दा डालना है तो डालो अप्रैल के बाद भाजपा सरकार आएगी और अगले कांड के आरोपियों को चुन चुन कर हम छैर की सलाह को तो हर तरह से बंगाल को टाटा बाय बाय कहने का साल है टाटा बाय बाय बंगाल कॉम्युनिस्टों से मुक्ति पाने के लिए ने तो कॉम्युनिस्टों को भी अच्छा कहलाने का काम कर दिया यह कटमनी भतीजे की दादागिरी पुलिस का दुरुपयोग और घुसपैठ एक इंडस्ट्री बना बहनों मैं घुसपैठ के लिए बाद में बात करूंगा मगर खत समय जब मैं आया मैंने कहा बंगाल में प्रचंड बहुमत से बीजेपी की सरकार बनने वाली तो या नहीं बनने वाला ममता बनर्जी मेरा उड़ा रही ममता दीदी जब प्रभु श्री राम ने प्रभु श्री राम ने राम सेतु बनाया जब रावण ऐसा ही मानता था कि इस प्रकार से मुझे कोई हरा सकता है क्या मैं आपको बताता हूं दो...